टॉपिक ऑफ टुडेज लेक्चर इज द रोल ऑफ गुड्स इन ग्लोबल इकोनॉमिक कोऑपरेशन. एज यू ऑल नो दैट वी प्रीवियसली डिस्कस्ड अबाउट द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्लोबलाइजेशन एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस दैट व्हाट इज द रोल ऑफ डिफरेंट गुड्स इन ग्लोबल इकोनॉमिक कोऑपरेशन. गुड्स आर आइटम्स यू कैन बाय सच एज फूड, क्लोथिंग, टॉयज, फर्नीचर. इट कैन बी टूथपेस्ट, इट कैन बी टूथब्रश, इट कैन बी एनी फिनिश्ड प्रोडक्ट. And services are actions such as something which for which you need somebody to do it for you, such as if you need a haircut or you need medical checkups, you go to the doctors. For the mail delivery, you look out for a post office. For car repair, you need to take the services of the motor mechanic. For teaching, you need to take the services of a teacher. Goods are tangible objects that satisfy people's wants, while services are something जो कि आप कहीं से हासिल करते हैं क्योंकि आप खुद से खुद करने के काबिल नहीं होते, अहल नहीं होते. Moving on beyond this concept, in this lecture we will deliberate on the need for international cooperation in the globalized world. And before discussing the international cooperation in detail, we are going to discuss various types of goods which are present or which can prove to be an obstacle or which can support international cooperation. A key puzzle in international political economy concerns the questions of how states negotiate over the provision of various kinds of goods. Cooperation jahan pe international political economy ke andar wahan pe koi na koi cheez jo hai wo exchange ho rahi hai between the states. We are going to discuss this. Then we are going to discuss four major types of goods, which are public goods, common pool resources, inclusive club group goods, and private goods. It is interesting to note that although actors may desire public goods, they may not be provided because of the problem of free riding. Free riding ka concept kya hai, wo bhi hum discuss karenge. Moreover, the provision of common pool resources is likely to lead to a contested bargaining between different states. मतलब जब मैं ये सारे आपको टाइप्स ऑफ गुड्स समझा दूंगी, देन वी आर गोइंग टू डिस्कस के स्टेट्स किस तरह से उसको बार्गेन करते हैं कि कौन सी चीज़ किस तरह से दूसरी स्टेट से जो है वो हासिल करनी है या उसको निगोसिएट कैसे करना है उसकी गुड्स को लेने के लिए. मूविंग ऑन, इन एग्जामिनिंग द प्रॉब्लम ऑफ कोलैबोरेशन वी बिगिन बाय कंसीडरिंग व्हाई एक्टर्स माइट वांट टू वर्क टुगेदर. द गुड्स कैन बी एन इंसेंटिव और एन ऑब्स्टिकल इन द वे ऑफ कोलैबोरेशन. वो उसको पॉजिटिव उसके ऊपर इम्पैक्ट भी कर सकती हैं, वो नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी कर सकती हैं. फॉर दिस वी नीड टू अंडरस्टैंड द फोर मेन टाइप्स ऑफ डोमेस्टिक कॉन्टेक्स्ट ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स. कि गुड्स डोमेस्टिकली किस तरह से प्रोड्यूस हो रही हैं, ऑटोमेटिकली जो डोमेस्टिकली आप चीज़ प्रोड्यूस कर रहे होते हैं वही इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जा रही होती है फॉर फर्दर कोलैबोरेशन. द फोर टाइप्स ऑफ गुड्स एज आई हैव ऑलरेडी स्टेटेड आर, मैं इनको वन बाय वन करके डिस्कस करूँगी. सबसे पहले आती हैं आपकी प्राइवेट गुड्स. Within countries, private firms and governments produce many different types of goods and services. Examples include goods like wheat, clothing, steel, computers, as well as the provision of financial insurance and other such services. Such goods are generally referred to as private goods based on two characteristics. The goods are generally excludable and are not in joint production. Excludable ka matlab ye hai ki aap usse logon ko nikal sakte hain. मतलब एक्सक्लूसिवली किसी एक तबके के लिए आप उसको रख सकते हैं और आप उसको जॉइंटली प्रोड्यूस नहीं कर सकते. प्राइवेट गुड्स वो होती हैं जो कि आप उसमें से किसी एक तबके को निकाल सकते हैं, मतलब वो किसी एक पर्टिकुलर क्लास के लिए, किसी एक पर्टिकुलर ग्रुप के लिए आप एक्सक्लूसिवली प्रोड्यूस कर सकते हैं और आप उसको जॉइंटली प्रोड्यूस नहीं करते. द कॉन्सेप्ट ऑफ एक्सक्लूडेबल मीन्स दैट गुड्स कैन बी विदहेल्ड फ्रॉम दोज हु डू नॉट पे फॉर देम. ऑन द अदर हैंड, नॉट इन जॉइंट प्रोडक्शन मीन्स दैट when a consumer utilizes the good, it is used up and cannot be used by others without additional production. theek hai ji. In capitalist societies, private firms have generally produced such goods, but governments can also produce them. Indeed, in communist societies, the government produces most of these goods. Thus, that term private good refers to certain characteristics of a good and the ownership of the entity that actually produces them. इसका मतलब ये है कि उसका कंट्रोल पब्लिक गुड्स की बात जहाँ पे हम कर रहे हैं, चाहे वो प्राइवेटली प्रोड्यूस हो रही है, गवर्नमेंट प्रोड्यूस कर रही हो, उसका कंट्रोल कम्प्लीटली इन द हैंड्स ऑफ दैट प्रोड्यूसिंग एंटिटी होता है.
ठीक है, और वो प्राइवेटली उसको प्रोड्यूस करके डिसमिनेट कर सकती है गवर्नमेंट के अंदर, कि जिसके अंदर खरीदने की इस्तेमाल है वो उसे फ़ायदा हासिल कर सके। दूसरी जो टाइप है वो पब्लिक गुड्स की है। ये गुड जो है ये इस तरह की गुड्स होती हैं जैसे कि आपका नेशनल डिफेंस हो गया या पार्क्स हो गया, जो कि पब्लिक की प्रॉपर्टी होती है, जो कि प्राइवेटली या आप किसी ग्रुप को एक्सक्लूड करके उसको लिमिट नहीं कर सकते। दीज आर करेक्टराइज्ड बाय द लैक ऑफ एबिलिटी टू क्रिएट एक्सक्लूजन, मतलब दे आर अवेलेबल टू एवरीबडी रिगार्डलेस ऑफ वेदर पीपल पे फॉर देम और नॉट, और उसके अंदर जॉइंटनेस ऑफ प्रोडक्शन भी होता है। इसमें जो है हर किसी को एक्सेस हो सकता है इन गुड्स के साथ, हर कोई इनसे फ़ायदा हासिल कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर इज़ अनलाइकली टू प्रोड्यूस दैम, ठीक है, क्योंकि उनकी कैपेसिटी लिमिटेड होती है। सिंस प्रोड्यूसर कैन नॉट कवर देयर इन्वेस्टमेंट एंड मेक अ प्रॉफिट थ्रू देयर प्रोडक्शन, ठीक है, वो उसे प्रॉफिट हासिल नहीं कर सकते, इसलिए प्राइवेट जो एंटिटीज़ हैं या प्राइवेट सेक्टर जो है इनकी प्रोडक्शन के अंदर आता ही नहीं है, ये ज़्यादातर गवर्नमेंट के कंट्रोल में होती है। क्योंकि प्राइवेट सेक्टर इसकी जिम्मेदारी नहीं लेता प्रोड्यूस करने की, इसलिए गवर्नमेंट जो है वो जनरली प्रोवाइड करती है इन पब्लिक गुड्स को। ऑफ कोर्स फार्म्स और गवर्नमेंट्स बाज़ दफ़ा जो है वो कोलैबोरेट भी कर सकती हैं। अच्छा, अब होता ये कि ऐसे लोग भी जिनको लगता है कि इन इस तरह की पब्लिक गुड का कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, या जिनको जो है वो जिनकी प्रेफरेंसेस डिफरेंट होती हैं उनके लिए भी प्रोड्यूस होती है ये, और उन लोगों के लिए भी जो कि चाहते हैं कि इस तरह की कोई प्रोडक्ट मार्केट के अंदर आए या इस तरह की कोई चीज़ प्रोड्यूस की जाए एट द गवर्नमेंट लेवल, ठीक है। अब इसके अंदर जो है एक फ्री राइडिंग बिहेवियर आता है, तो स्टेट्स क्या करती हैं उसके लिए, स्टेट्स यूजुअली उसके लिए टैक्स अप्लाई करती हैं, टैक्सेशन के थ्रू जो है वो रेवेन्यू जनरेट करती हैं और फिर उन पब्लिक गुड्स के लिए जो है वो काम शुरू करती हैं, उन पब्लिक गुड्स को प्रोवाइड करती हैं। गवर्नमेंट अप्लाइज टैक्सेशन टू अवॉइड द इशू ऑफ फ्री राइडिंग, मतलब कि लोग मुफ्त उसको इस्तेमाल ना करें, विच फॉर द मोस्ट पार्ट इज मैंडेटरी एंड विच सिटीजन्स फाइंड डिफिकल्ट टू अवॉइड। In some cases, if some type of exclusion mechanism can be introduced, a high fence around a park, for example, मतलब एक पार्क है उसके इर्द-गिर्द कह देते हैं कि हमें जी बड़ी सी जो है वो एक प्रोटेक्शन के लिए फेंस लगा दें, उसके अंदर जो है प्राइवेट सेक्टर भी जो है वो इंसेंटिव आ जाता है उसके लिए कि वो उसके अंदर इन्वेस्ट करना आ जाता है, ठीक है। और फिर ये हो सकता है कि अगर एक पब्लिक पार्क है उसके इर्द-गिर्द किसी प्राइवेट फर्म ने या प्राइवेट सेक्टर के किसी जो है वो बिजनेसमैन ने उसके इर्द-गिर्द अगर फेंस लगा दिए, तो हो सकता है कि वो सिक्योरिटी के लिए आपको चार्ज करना शुरू कर दे और वहाँ से रेवेन्यू जनरेट करने लगे, ठीक है जी। थर्ड जो टाइप है डोमेस्टिक गुड्स की, उसके अंदर जो थर्ड टाइप है वो आता है कॉमन पूल रिसोर्स। If a good is characterized by lack of exclusion and also lack of jointness of production, then such a good is referred to as a common pool resource. जिसके अंदर जो है lack of exclusion भी नहीं कर सकते, मतलब आप लोगों को निकाल भी नहीं सकते, और उसके अंदर जो है jointly produce भी नहीं कर सकते, वो एक common pool resource कह सकते हैं आप उसको। Examples of such goods include fish in the oceans or a public park. अब example ये है कि अगर किसी ocean के अंदर या समंदर के अंदर कोई बहुत ज़्यादा जो है fishing करता है, तो fish will cease to reproduce and it will die out. Similarly, अगर parks के अंदर जो है, although parks जो है public parks, public good हैं, बहुत ज़्यादा लोग जब उनको इस्तेमाल करने लग जाते हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा rush होने लग जाता है, और park की जो quality है या park की सफाई कह लें या जो चीज़ें government ने वहाँ पर लगाई हैं लोगों को entertain करने के लिए, वो ख़राब हो सकती है। जो private actors होते हैं वो बहुत ज़्यादा reluctant होते हैं common pool resource को produce करने के लिए, ठीक है, ऐसे गुड्स को प्रोड्यूस करने के लिए। गवर्नमेंट भी जो है वो कंसर्न, दे आर रियली कंसर्न अबाउट द प्रॉब्लम ऑफ टू मेनी यूजर्स, जब बहुत ज़्यादा एक्सेसिव उसका यूजर्स होने लग जाए तो क्वालिटी ख़राब होने लग जाती है, गवर्नमेंट का भी ये कंसर्न होता है कॉमन पूल रिसोर्स टाइप की गुड को प्रोड्यूस करने के लिए। इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट के अंदर कंट्रीज ज़्यादातर जो है दे फाइंड देमसेल्व्स पर्टिकुलरली एट ऑड्स व्हेन दे अटेम्प्ट टू कोऑपरेट टू प्रोवाइड कॉमन पूल रिसोर्सेज, ठीक है, कंट्रीज भी सोचती हैं कॉमन पूल रिसोर्स को फाइनेंस करते हुए उसके लिए कोलैबोरेट करते हैं। जो चौथी टाइप है वो है इंक्लूसिव। इंक्लूसिव का मतलब होता है सबको आप इंक्लूड करें, इंक्लूसिव क्लब गुड्स। अनदर पॉसिबिलिटी इज दैट गुड मे बी एक्सक्लूडेबल एंड येट बी इन ज्वाइंट प्रोडक्शन, क्या आप उसमें से लोगों को निकाल भी सकें लेकिन आप उसको ज्वाइंटली भी प्रोड्यूस कर सकें। दीज गुड्स नोन एज इंक्लूसिव
Club goods include software, music, literature, and a variety of other goods. In such cases, the private sector has a great incentive to produce a good, since once a unit of the good is produced, it can be distributed at either little or no cost. जैसे आप देखें सॉफ्टवेयर बनता है आपका, कोई भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ले लें, वर्ड ले लें, पावर पॉइंट ले लें, बनता है जॉइंट प्रोडक्शन से, लेकिन आप उसके ऊपर कोई फीस लगा के या उसको जो है मार्केट के अंदर कोई प्राइस पुट ऑन कर सक कर करके आप लिमिट कर सकते हैं लोगों का उसके उस तक एक्सेस. सेम गोज फॉर म्यूजिक, सेम गोज फॉर लिटरेचर, कि आप उसके ऊपर एक प्राइस रख लें. इट कैन बी प्रोड्यूस जॉइंटली बट यू पुट अ प्राइस ऑन इट सो दैट उसका रेवेन्यू जनरेट होता है. फर्म्स में क्विकली डेवलप अ मोनोपोली इन द प्रोडक्शन ऑफ सच गुड्स इफ दे आर एट द फर्स्ट मूवर्स हु मेक द गुड. ऑफन सच गुड्स आर सब्जेक्ट टू द रेगुलेशन बाय द गवर्नमेंट और इन सम केसेस इवन प्रोड्यूस बाय गवर्नमेंट्स देमसेल्व्स. तो गवर्नमेंट इसको रेगुलेट भी कर सकती है और गवर्नमेंट बाज खुद से प्रोड्यूस भी करती है. फॉर एग्जाम्पल कंसिडर अ फर्म लॉन्चिंग अ सैटेलाइट टू बीम टेलीविजन प्रोग्रामिंग टू कंज्यूमर्स. ऑल्दो द इनिशियल कॉस्ट ऑफ सिक्योरिंग रॉकेट to put the satellite in orbit will be very high. Once the satellite is up and running, the programming can be disseminated to a large number of consumers. In the case of software or music, there is offer a great incentive to copy the materials, and governments may enforce property rights through regulations such as copyright laws to prevent such copying. Private firms will generally attempt to regulate consumption by themselves if they can. In the case of satellite television, for example, they could encode and then they can provide it to the common population. Okay, now what we are going to do is we are going to apply all these four types of domestic production of goods at the international level. We have to see how do the problems of providing various types of goods play out in the international arena and what obstacles do states face in achieving cooperation when it comes to cooperation regarding the exchange of these certain goods. Example can be given of the case of cooperation with respect to avoiding damage to the ozone layer. आप लोगों को पता है बहुत अरसे से environmentalists ozone layer depletion के ऊपर बात कर रहे हैं. वो कह रहे हैं जी कि chlorofluorocarbons हैं और कुछ और chlorine और bromine related compounds हैं जो कि ज़्यादातर coolants में, cleaning agents में, solvents के अंदर use करती हैं states, जिसकी वजह से जो ozone layer deplete हो रही है, ये वहाँ पर हो रहा है जहाँ पर बहुत ज़्यादा industrialization का process onset में रहा. इसकी हिस्ट्री थोड़ी सी है कि बाय द अर्ली 1970s साइंटिस्ट ने जो है इसके इन कंपाउंड्स के ऊपर आर्ग्यू करना शुरू कर दिया क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स के ऊपर कि ये जो ओजोन लेयर को डिप्लीट करते हैं और अर्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए जो है फ्रॉम दिस अल्ट्रा वायलेट रेडिएशन बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि जहाँ से ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है वहाँ पर स्किन कैंसर बहुत ज़्यादा कम. अर्ली 1980s के अंदर जो है एक इंक्रीज साइंटिफिक कंसेंसस था कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं they were causing the destruction of ozone layer. Yet, because of chlorofluorocarbons have many valuable uses, the debate over how to reduce or eliminate these emissions became an internationally highly debatable and highly contagious issue. Protecting the ozone layer has characteristics of a public goods problem. ठीक है कि इसको produce इसको protect करना चाहिए क्योंकि public good है, common good है. And the On the other hand, temptation of free ride कि कुछ लोग चाहेंगे और कुछ लोग नहीं चाहेंगे, who is paying for this cause or who is not, वो बहुत ज़्यादा हाई था. With respect to the crowding at the extreme level, protecting the ozone layer has common pool resource properties also, because jointness may be impaired if one country produces a huge amount of emission that damages the ozone layer. अच्छा, साल साल जहाँ पर public goods का भी था, free riding का भी था, और दूसरा जो है कॉमन रिसोर्स पूल का भी कॉन्सेप्ट आ रहा था बीच में डिमांड की तरफ, गवर्नमेंट डिफरेंट गवर्नमेंट्स के डिफरेंट साइंटिस्ट के, कि ओजोन लेयर डिप्लीशन की तरफ काम करने की ज़रूरत है या स्किन कैंसर के स्प्रेड को रोकने की ज़रूरत है. 1985 के अंदर अराउंड 20 कंट्रीज द साइंड ट्रीटी इन वियना, जिसके बाद जो है एक और प्रोटोकॉल था जिसको कहते हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल. इट वाज निगोशिएटेड इन 1987 एंड रेटिफाइड इन 1989, जिसमें जो है स्टेट्स ने निगोशिएट किया कि वो जो है वो दे'ल टेक पोजीशंस रिगार्डिंग द प्रोटेक्शन ऑफ द ओजोन लेयर. एंड उसके अंदर जो है डेवलपिंग कंट्रीज थॉट दैट इट्स द राइट टू कंटिन्यू द प्रोडक्शन ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स फॉर अ सिग्निफिकेंटली लॉन्गर पीरियड देन डेवलप्ड कंट्रीज. लेकिन
कंसेंसस ये था कि ओवरऑल वर्ल्ड के अंदर क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की प्रोडक्शन को कम करने की जरूरत है। द पब्लिक गुड्स नेचर ऑफ द प्रॉब्लम कैन बी सीन द पॉसिबिलिटी ऑफ फ्री राइडिंग बाय वेरियस कंट्रीज हु विश टू बेनिफिट फ्रॉम द रिडक्शन इन द एमिशन ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स बट हु डू नॉट वॉन्ट टू बेयर द कॉस्ट ऑफ रिड्यूसिंग देयर प्रोडक्शन। ठीक है, जैसे आप पॉपुलेशन के अंदर सेग्रीगेट करते हैं कि कौन पे करेगा कौन नहीं करेगा, इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी उसी तरह से सिस्टम है। कुछ स्टेट्स ऐसी थी जो चाहती थी कि रिड्यूस किया जाए क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स की प्रोडक्शन को, लेकिन क्योंकि पब्लिक गुड था या पब्लिक नेचर नेचर ऑफ द प्रॉब्लम वाज पब्लिक, तो वो चाहती नहीं थी कि उसको उनको जो है वो साथ वो पेमेंट करनी पड़े। एज सम डेवलपिंग कंट्रीज इम्प्लाइड एक्टर्स सच एज द यूरोपीय यूनियन एंड द यूएसए वर एक्चुअली सच लार्ज वर एक्चुअली प्रोड्यूसिंग लार्ज अमाउंट ऑफ क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो कि ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहे थे। दैट द पब्लिक गुड ऑफ ओजोन प्रोडक्शन रिसेम्बल्ड अ कॉमन pool resource rather than simply a public good where any single actor's production would not impair consumption of the benefits of having an ozone layer that protected against ultraviolet radiation. As we discussed earlier, both the problem of ensuring an adequate supply of public goods and of common pool resources can be analyzed using game theoretic tools jo ki hum agle lecture ke andar jo hai discuss karenge, and through an examination of the role that institutions can play in helping to enhance international cooperation. एक और जो टाइप ऑफ गुड थी वो इंक्लूसिव क्लब गुड्स थी, जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की जब आप बात करते हैं या ग्रेटर नॉलेज की बात करते हैं, उसको कहा जाता है कि इसे क्लासिक पब्लिक गुड, जो कि जिससे आप लोगों को एक्सक्लूड भी कर सकते हैं बट वो जॉइंटली प्रोड्यूस भी हो सकता है। हेल्थ की बात अगर आप करें, कॉपी राइट्स की बात करें, कॉपी राइट सिस्टम की बात करें, पेटेंट आपने सुना होगा, पेटेंट राइट्स की बात करें, तो उसके अंदर ये कह सकते हैं कि एक चीज़ आपने जॉइंटली प्रोड्यूस कर दी इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, बट उसको आपने जो है वो सर्टन ग्रुप के लिए मुख्तस कर दिया है, सर्टन ग्रुप को उसका जो है वो कहना चाहिए उसका एक्सेस स्पेसिफाई कर दिया उसके लिए। इंक्लूसिव क्लब गुड्स का मतलब ये था कि जो एक्सक्लूडेबल भी हो सकती हैं बट दे आर जॉइंटली प्रोड्यूस्ड। इसके अंदर जो है वो इंटरनेशनल अरीना के ऊपर बहुत ज़्यादा डिबेट है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत ज़्यादा डिबेट है ओवर द राइट टू यूज़ सर्टन जेनेरिक वर्जन ऑफ पेटेंट ड्रग्स। हेल्थ से रिलेटेड जो ड्रग्स प्रोड्यूस होती हैं उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट है इंक्लूसिव क्लब बोर्ड्स के ऊपर। डेवलपिंग स्टेट जो हैं वो आपकी आर्ग्यू करती हैं दैट दे शुड हैव फ्री एक्सेस टू ड्रग्स इन व्यू ऑफ देयर नीड फॉर द ड्रग्स टू कम्बैट एड्स, आपने सुना होगा, और अदर डिजीजेज लाइक कैंसर। मैनी फर्म्स इन डेवलप्ड कंट्रीज आर्ग्यू दैट एक्सेस शुड बी लिमिटेड टू दोज हु आर विलिंग टू पे बिकॉज द ड्रग्स दैट हैव बीन डेवलप्ड आर अ प्रोडक्ट ऑफ एक्सपेंसिव रिसर्च एंड डेवलपमेंट एफर्ट। द काउंटर आर्ग्यूमेंट दैट डेवलपिंग कंट्रीज हैव यूज्ड इन दिस फार्मास्यूटिकल कंपनीज often discover medicinal plants in their countries and fail to compensate these countries for the use of their basic material from which new drugs may be developed. ki wo plant wahan se utha rahi hain lekin unko benefit nahi dena chahiye. as we have seen different types of goods generate different types of bargaining problems in both the domestic and international arena. how these problems might be analyzed and whether or not the creation of institutions may elevate potential conflict or facilitate cooperation are the topics which we are going to discuss in the next chapter.